ये कविता एक लड़के का संताप है और उसी संताप को मैं आप सबके सामने पढ़ता हूँ। टाइटल सबसे अंत में बताता हूँ। शुरुआत करते हैं कि मैं फिर से बीमार हो रहा हूँ, बढ़ रहा है मेरे तन बदन का ताप, शायद मेरे संताप करने का समय आ गया है। तुमसे जो कभी पूछ पाया ही नहीं कि कैसी हो तुम, तुम्हारे घुटने का दर्द कैसा है, क्या अब भी सीढ़ियाँ चढ़ते वक्त ठहरना पड़ता है। ये बड़ा शहर, ये दिखावे की दुनिया खा गई मुझे, वही पैसे और चकाचौंध की दुनिया भा गई मुझे। गांव की एक सहज सी लड़की को ले आकर फ्लैट की गुड़िया बना दिया। हमने भी कितने मोहब्बत से उसके कत्ल का इंतज़ाम करा दिया। आज सुबह जल्दी में ना मैं दवा रखना भूल गया। आज फिर मेरा ऑफिस जाना यूं ही फिजूल गया। आज चाहता तो मैं घर भी रुक सकता था और झाड़ू लगाने को ना उस रोज मैं भी झुक सकता था। पर 2 महीने हो गए हैं तुम्हें विदा किए हुए। सुहाग तुम्हारे माथे पर कितना शोभ रहा था उस रोज, जमाने भर में जाने क्यों करता रहा मैं खुशियों की खोज। तुम्हारे बदन को उठाने को 4 लोग बुलाए गए थे। मेरी आंखों में ना उस रोज आंसू रेत से भर के उठाए गए थे। तुम्हारी मौत का मातम भी हमसे मनाया ना गया, चले जाने का कारण भी किसी से बताया ना गया। तुम्हारे घर वाले भी हमें दिलासा देते रहे, समझ के मुझे मासूम खुश रहने के सलीके बतलाते रहे। और कईयों ने ना तुम्हारी छुटकी बहन से ब्याहने की बात की, यार इतने भी न गिर गए जो भुला दे बातें अपने साथ की। अब जाना फिर से ऑफिस का होने लगा है, पढ़ाई के दिनों सा वो जीवन फिर से ये लड़का जीने लगा है। आज रात हमने दाल चावल कुकर में चढ़ाया था और चोखा आलू का उसके साथ भी बनाया था। और खाना खाने के वक्त जब हाथ धुलने लगा, तेरे रक्त से लाल हाथ देखकर ना मैं फिर से रोने लगा। तुम्हारे खून के छींटे घर में हर जगह ही फैले हैं और मेरे सारे धुले हुए कपड़े अब भी उतने ही मैले हैं। जिस जगह तुम अकेले बैठ के रोती रही, मुझे रोज रोज थोड़ा थोड़ा खोती रही। ख्वाब मारे अपने और मेरी जिंदगी मेरा घर सजाई। हमने तुम्हारे चले जाने पे वही लाल साड़ी पहनाई। गहने तुम्हारी अलमारी में अब भी रखे हुए हैं और तुम्हारे वो सारे चुनरी वाले दुपट्टे ना मेरी फांसी के फंदे हुए हैं। और मौत इतनी आसान भी नहीं कि मार लो खुद को, अब तुम्हें तो खो दिया, बताओ अब कैसे खो दूं खुद को। और बालकनी में सारे पौधों को देखो मैंने फिर से हरा किया है, तुम्हारी दुलारी तुलसी मैया को अब धूप में भी रखा किया है। उसी कोने में मंदिर मैंने फिर से रखा है, जिस कोने में दम तोड़ा था उस रोज तुमने। तुम्हारे साथ साथ कभी किसी मंदिर जा न पाया, कभी तुम कहती रही फिर भी संग कथा सुन न पाया कभी। गलतियां इतनी कि 100 मौत की सजाएं मिलेंगी, 2 दूब भी कभी न मेरी लाश पर खिलेंगी। मैं खुद को मार लूं इतना कायर नहीं हूं और रो लूं कविताओं में मैं कोई शायर नहीं हूं। जिन्हें है गुमान खुद पे उन्हें दे देंगे हम अपनी कहानी, यूं ही बिताएंगे हम तेरी याद में जवानी। कुछ चाहते मेरी जो रह न जाएं अधूरी, मर के हमें करनी है कुछ ख्वाहिशें पूरी। मैं चाहता हूं ना कि मुझे नरक ले जाया जाए और उससे पहले तुमसे बस एक दफ़ा मिलाया जाए। तुम्हारे आँख के आंसू है अमृत, उन्हें एक दफ़ा तो मुझे पिलाया जाए। और किसी तेल की कड़ाही या गर्म पानी के कुओं में या किसी माटी में मुझको मसल के मिलाया जाए। तुम्हें तुम्हारे हिस्से की खुशियाँ फिर दिला तो न पाऊँगा,
फिर लूँगा जन्म पर तुमसा साथी पा तो न पाऊँगा। दुआ करता हूँ कि तुम्हें मुझसा कभी कोई साथी न मिले। तुम्हारा घर रहे रोशन सदा, मुझसा फिर कोई दिया और बाती न मिले। सौभाग्यवती भवा इस कविता की टाइटल था। आप सभी को बहुत बहुत प्रणाम है।